जी भाई साहब, आपका नाम? राजेश मुखीजा। आप कहाँ से? गोविंद नगर सहारनपुर। और ये आपने जो दवाई अपने हाथ में पकड़ रखी है, जो ली है आपने, ये किस काम के लिए ली है? ये खांसी, नज़ला, जुकाम, अच्छा, बहुत फायदा मिलता है इससे। बहुत फायदा मिलता है। कब से इस्तेमाल कर रहे हैं आप? मुझे लगभग हो गए जैसे 6-7 महीने हो गए। 6-7 कभी महीने दिक्कत होती है ये ले जाता हूँ। तभी ले जाते हो। अच्छा, ये आपने घर में किसी और को भी दी है? अब आज मिसिज के लिए जा रहा हूँ। अच्छा। उनको भी दस्ते वाली खांसी उठ रही है, हाँ। तो मैंने कहा रिजल्ट देखो इसका भी। अच्छा अच्छा, किसी और को आपने कभी बताया हो, रिकमेंड किया हो? हाँ, मैंने एक अपने फ्रेंड्स को दिया था। हाँ। कितने जो है उनको भी रिजल्ट अच्छा लगा। 2 बार दवाई ली, उनकी खांसी साफ बिल्कुल। अच्छा, चलिए बहुत अच्छी है दवाई, कहने वाले। ठीक है, थैंक और यू। दवाइयों को सबको भूल गया हम उसके बाद।